ये वो नाम और आवाज है जिसे सुनकर लोग थर थर कांपने लगते हैं और ना जाने कितने लोग मेरे खौफ से हांफने लगते हैं। लोग अपने घरों के दरवाजे बंद करके यही कहते हैं, बाप रे बाप, आज फिर आसमान में काला बादल छा गया, क्योंकि मेरे मोहल्ले में आज फिर वही आ गया। के ऑडियो प्रेजेंट नांदा থেকে। बेटा, मैं जिस महफिल में कदम रख दूं, वहाँ और डीजे वालों का किस्मत फूट जाता है, और जिस गली और जिस चौराहे से मैं गुजरता हूँ, वहाँ लोगों के घरों का कांच टूट जाता है। और तो और वहाँ के लोग बस यही कहते हैं, लगता है कि आज तो बिन बादल के बरसात हो जाएगा, क्योंकि आज फिर से अपने शहर में आवाज का बादशाह आ गया। के ऑडियो प्रेजेंट नांदा থেকে। हमें क्या डराएगा मौत का मंजर, रूह का पुरती है जब हम दहाड़ देते हैं। तेरे जैसे भड़वे की क्या औकात, हम तो खेल खेल में भी शेरों के जबड़े फाड़ देते हैं। এই অডিও এন্ড লাইভ প্রেজেন্ট নান্দা সিঙ্গুর হুগলি থেকে।